أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين صدق الله العظيم سورة آل عمران کی چند آیتوں کی تلاوت کی گئی ہیں ان آیتوں کا ترجمہ یہ ہے اے اہل کتاب یعنی یہود اور نصارہ تم ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیوں بحث کرتے ہو حالانکہ تورات اور انجیل ان کے بعد ہی تو نازل ہوئی کیا تمہیں اتنی بھی سمجھ نہیں ہے دیکھو یہ تم ہی تو ہو جنہوں نے ان معاملات میں اپنی سی بحث کر لی جن کا تمہیں کچھ نہ کچھ علم تھا اب ان معاملات میں کیوں بحث کرتے ہو جن کا تمہیں سیرے سے کوئی علم ہی نہیں ہے اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے ابراہیم علیہ السلام نہ تو یہودی تھے اور نہ نصرانی بلکہ وہ تو سیدھے سیدھے مسلمان تھے اور شرک کرنے والوں میں کبھی شامل نہیں ہوئے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ تعلق کے سب سے زیادہ حقدار وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کی پیروی کی نیز یہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ لوگ ہیں جو ان پر ایمان لائے ہیں اور اللہ مومنوں کا دوست ہے کام بنانے والا ہے ان آیتوں کے اندر تین جماعتوں کو جواب دیا گیا ہے تینوں جماعتوں کا دعویٰ یہ تھا کہ ابراہیم علیہ السلام ہماری جماعت کے تھے یہودیوں کا دعویٰ یہ تھا کہ ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے عیسائیوں کا دعویٰ تھا کہ ابراہیم علیہ السلام عیسائی تھے نصرانی تھے اور اس دعوے میں مشرکین مکہ بھی پیچھے نہیں تھے وہ بھی کہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام ہمارے طریقے پر تھے اور ہم ان کے طریقے پر ہیں تینوں کا جواب مشرکین کیسے ان کے طریقے پر مشرکین کہتے ہیں کہ دیکھو ابراہیم علیہ السلام نے جس کعبہ کی تعمیر کی اپنے زمانے اس کے متولی آج کون ہیں شروع میں تو جب مسلمان ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے تو کعبہ کے متولی یہی لوگ تھے مشرکین تھے تو کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کا بنایا ہوا جو کعبہ ہے اس کے متولی تو ہم ہیں دوسری چیز کہ ابراہیم علیہ السلام نے ختنہ کروایا تھا تو ہم بھی تو ختنہ کرواتے ہیں تیسری چیز کہ ابراہیم علیہ السلام حج کرتے تھے ہم بھی حج کرتے ہیں حج کے لیے احرام باندھتے تھے ہم بھی احرام باندھتے ہیں تو ایسی کئی ساری چیزیں ہیں جس سے مشرکین کا بھی دعویٰ تھا کہ ہم بھی ملت ابراہیم پر چل رہے ہیں اس آیت کے اندر پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام یہودی بھی نہیں تھے نصرانی بھی نہیں تھے اور مشرک بھی نہیں تھے پہلی بات اس آیت کے اندر کہ پورے قرآن میں یہود اور نصارہ کو اہل کتاب کہا گیا ہے یا اہل الکتاب اے کتاب والوں یعنی وہ لوگ جن کو آسمانی کتاب دی گئی اب ہم سب جانتے ہیں اور قرآن نے بھی بیان کیا ہے کہ یہودیوں نے تورات اور نصرانیوں نے انجیل میں رد و بدل کر دیا تھا اور وہ تو ایک گناہ شرک میں مبتلا تھے پھر بھی ان کو اہل کتاب کیوں کہا گیا
तो उसकी वजह यह है कि किसी न किसी दर्जे में उनकी निस्बत हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ और तौरात के साथ है, यहूदियों की, ईसाइयों की ईसा अलैहिस्सलाम के साथ और इंजील के साथ, चाहे पूरे नहीं हैं लेकिन किसी न किसी दर्जे में लिंक है। मिसाल के तौर पर आज अगर कोई आदमी कलिमा पढ़ता है तो हम उसको क्या कहेंगे? मुसलमान। अब आगे चलकर वो शराब पिए, जुआ खेले तो भी कहलाएगा तो मुसलमान। इसी तरह कब्रों पर जावे, वहाँ सजदे करें, वहाँ मांगता हो जावे, या कोई शिया फिरके में चला गया, कोई हजरत अली को मुश्किल कुशा मानता है, फिर भी वो कहलाएगा क्या? मसला अपनी जगह, लेकिन नाम तो उस पर क्या लगेगा? मुसलमान का लगेगा। इसी तरह बहुत सारे लोग सच्चे पक्के मुसलमान होते हैं लेकिन फिर पैसे कमाने के लिए या किसी और गर्ज से यूरोपियन मुल्कों में चले जाते हैं, वहाँ लंबा जमाना ठहरते हैं, फिर वहाँ शादी कर लेते हैं वहाँ की औरत के साथ। अब शादी करेंगे तो वहाँ का कल्चर, वहाँ का रहन सहन इनकी ज़िंदगी में आ जाता है, और बहुत सारे तो अपनी बीवियों को खुश करने के वास्ते उनके साथ गिरजाघर में भी जाते हैं, लेकिन वो भी तो अपने आप को क्या कहते हैं कि हम हैं मुसलमान, चाहे अपना सब कुछ बदल गया। बहुत दूर की बात नहीं, हमारे मुल्क में कुछ फिल्मी एक्टर है, हीरो है, वो गैरों का सब कुछ करते हैं, उनके घरों में औरतें हैं वो भी गैर है, और वो मूर्ति पूजा भी करते हैं, लेकिन आप पूछेंगे तो बोलेंगे हम मोमेदन हैं, मुसलमान, क्योंकि एक निस्बत लग गई है कलमे की। सही गलत क्या, वो तो अल्लाह ताला फैसला फरमाएंगे और उसका रिजल्ट तो वहाँ आएगा नतीजा। तो ऐसे ही ये यहूदियों की एक निस्बत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ और तौरात के साथ, तो वो किसी दर्जे में तो मानते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे और तौरात आपको मिली। ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं और इंजील को मानते हैं, इसलिए कुरान ने इनको या अहले किताब कहा, हर जगह अहले किताब कहा। एक और वजह इसलिए बयान की गई कि ये नाफरमान होने के बावजूद इनको अहले किताब क्यों कहा गया, कि अल्लाह ताला उनको याद दिला रहे। किसी अच्छे घर का बच्चा हो, मिसाल के तौर पर किसी बड़े आलिम के घर का बच्चा है, अब अगर वो कोई गलत काम करे तो टोकने वाले क्या कहेंगे, यार वो आलिम का लड़का होकर ये काम करता है, तेरे को ये काम सो नहीं होता, सुर नहीं होता, ऐसा कहते हैं। तो यही तरीका अल्लाह ताला ने इनके साथ इख्तियार किया, या अहलल किताब कहकर, कि तुम तो अहले किताब थे एक ज़माने में, आसमानी किताब थी तुम्हारे पास, तुम्हारे लिए अलग से नबी भेजे गए थे, फिर भी तुम लोग ऐसा काम करते हो, इसलिए पूरे कुरान में इनको अहले किताब कहा गया है। खैर, बात ये चल रही थी कि अल्लाह ताला ने इनको जवाब दे दिया कि तुम लोग जो कुछ दावा कर रहे हो ये सब कुछ गलत है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं इस आयत के अंदर, तो ये फरमाया कि अहले किताब तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में बहस क्यों करते हो, हा अंतुम हा उलाय हाजज तुम फी मा लकुम बिहि इल्म फलिमतु हाजुन फी मा लैस लकुम बिहि इल्म, कि अब तक तो तुम जिन बातों में बहस करते थे उसका कुछ ना कुछ इल्म तुम्हारे पास था। ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बहस की, जो नजरान से वक्त आया था उसने खास करके, तो ईसा अलैहिस्सलाम के मौजिजात के बारे में उनके पास कुछ इल्म था, इंजील के बारे में कुछ इल्म था, कहा कि इस मामले में तो तुमने हुज्जतबाजी की, चलो वो तो मान लिया कि कुछ जानते थे तो बोलते थे, फली मत हाजू नफीम अलैहिस्सलाम, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में तो तुमको कुछ मालूम ही नहीं है, जब उनके बारे में कुछ मालूम ही नहीं है तो तुम बोलते क्यों हो गए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में तुम्हारे पास कोई इल्म नहीं, तो फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में ये दावा ठोक देते हो कि इब्राहिम यहूदी थे और नसारा कहते कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम नसरानी थे और मुशरिकीन कहते हैं कि वो हमारे तरीके पर थे। तो अल्लाह ताला इनको कह रहे हैं कि जिनमें तुमको कुछ इल्म था उसमें तो माना कि चलो तुमने कुछ अपना इल्म बताया, हालांकि उसमें भी गलत नतीजा निकाला, ईसा अलैहिस्सलाम के मौजिजात को सामने रखकर ईसा अलैहिस्सलाम की उलूहियत का दावा कर दिया या अल्लाह के बेटे होने का दावा कर दिया, लेकिन इब्राहिम के बारे में कुछ नहीं जानते, तो जिस मामले में नहीं जानते उसमें मत बोलो, हमारे लिए भी इसमें सबक है, किसी मामले में हम नहीं जानते हैं तो बोल दो तो भाई मैं नहीं जानता,
मेरा ख्याल ये है, मेरा मानना ये है, ये बातें लाने की कोई जरूरत नहीं। सीधे साधा भाई बाद में बताऊंगा, अभी मालूम नहीं, मैं नहीं जानता, इसको भी आधा इल्म कहा गया है। जो चीज हम नहीं जानते और कोई पूछे तो क्या कहना, भाई मुझे मालूम नहीं, ये भी आधा इल्म है। इसमें भी कोई सोचे कि यार एक मामूली सा मसला पूछा और मुफ्ती साहब कहते अभी मालूम नहीं, तो मुफ्ती साहब की इज्जत चली जाएगी, तो जो दिमाग में आया अटकल लगा कर कह दिया कि जायज के ना जायज, ऐसा नहीं आता। जो नहीं आता, नहीं याद है, भाई बाद में बताऊंगा, हमारे लिए भी सब वल्लाहु यादमु व अंतुम ला तअलमून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इब्राहिम के मामले में मैं ही जानता हूँ, तुम नहीं जानते कि इब्राहिम कौन थे। उसके बावजूद फिर वो लोग क्यों हुज्जतबाजी कर रहे थे? उसका जवाब यह है कि जितने भी गलत और बातिल फिरके हैं उनका हमेशा यही सेवा और तरीका रहा है कि वो न मालूम बातों में भी कूद पड़ते हैं और अपने अटकल पच्चू दोहराते हैं और ऐसी बातें खड़ी करने की कोशिश करते हैं जिससे मानने वाले भी शक सुबह में मुबतला हो जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसा मत करो। आगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या थे वो अल्लाह ताला ने खुद बताया, मा काना इब्राहीम यहूदिया वला नसरानिया वलाकिन काना हनीफन मुस्लिमा वमा काना मिनल मुशरिकीन। कि इब्राहिम यहूदी भी नहीं थे, नसरानी भी नहीं थे, इब्राहिम तो खालिस मुवहिद थे, हनीफ, तमाम जगह से हटकर एक तरफ यकसू होने वाले, एक अल्लाह की इबादत करने वाले थे और मुसलमान थे, मुस्लिमा यानी मुसलमान थे। वमा काना मिनल मुशरिकीन, और मुशरिकीन को भी जवाब दे दिया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिक भी नहीं थे। क्यों नहीं हो सकते इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी और नसरानी? क्योंकि यहूदी किसको कहते हैं? जो तौरात को माने और मूसा अलैहिस्सलाम को माने, और ईसाई उसको कहते हैं जो ईसा अलैहिस्सलाम को माने और इंजील को माने। और ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो मूसा अलैहिस्सलाम से 1000 साल पहले दुनिया में आ गए थे, यानी तौरात तो बाद में आई। तौरात के मानने वाले को यहूदी कहा जाता है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में तौरात ही नहीं था, तो फिर यहूदी कैसे हो गए? और ईसा अलैहिस्सलाम का फासला तो और ज़्यादा ही इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, 2000-3000 साल का गैप है बीच में। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में इंजील भी नहीं थी, जब नहीं थी तो वो ईसाई कैसे हो गए? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वैसे भी एक जवाब तो ये कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में तौरात इंजील नहीं थी, और दूसरी एक वजह कि वैसे भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी और नसरानी नहीं हो सकते। क्यों? इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक अल्लाह की इबादत करने वाले थे, और यहूदियों ने क्या किया था? उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार दिया था, तो ये भी शिर्क में मुब्तला थे। وقالت اليهود عزير ابن الله, 10वें सिपारे यहूदियों ने कहा था कि हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह का किसी को बेटा नहीं मानते थे, एक अल्लाह को मानते थे, अकेला मानते थे। وقالت النصارى عيسى ابن الله, और ईसाइयों ने क्या कहा था? ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, तो एक दर्जे में वो भी मुशरिक। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कभी कोई शिर्क नहीं किया, शिर्क करने की बात तो बहुत दूर, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो अपनी तौहीद पर जमे रहने के खातिर, अपने ईमान की हिफाजत के खातिर नमरूद की आग में कूदना पसंद किया था। नमरूद ने आग जलवाई थी कई दिनों तक, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कूदे तो क्यों कूदे थे? अपनी तौहीद को बचाने के लिए। अब जो बंदा अपनी तौहीद के खातिर जान दे सकता हो, किसी को अल्लाह का बेटा कैसे कह सकता है, शिर्क कैसे कर सकता है? इसी तरह जो बंदा अपने बेटे को अल्लाह के हुक्म पर ज़बह करने के लिए तैयार हो जाए, इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी करने के लिए तैयार हो गए थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, वो किसी नबी को अल्लाह का बेटा कैसे कह सकता है? तो अल्लाह ताला ने इनको ये जवाब दिया कि सारी बातें तुम छोड़ दो। आज भी बहुत सारे बातिल फिरके ऐसे हैं जिनका दावा है कि हम हज़रत अली रदी अल्लाह तआला के नक्शे कदम पर चलते हैं। बाज़े कहते हैं कि हम इमाम जाफ़र, इमाम सादिक रदी अल्लाह तआला के नक्शे कदम पर चलते हैं, हालांकि उनका कोई अमल उन लोगों से मैच नहीं होता। अगर हज़रत अली के नक्शे कदम पर चलते तो
तो हज़रत अली की अजान क्या थी, उनकी नमाज क्या थी, इन लोगों की भी अजान और नमाज कैसी होनी चाहिए। हज़रत अली किसको मानते थे? हुजूर के खातिर हज़रत अली जान कुर्बान करने वाले थे। तो अगर ये हज़रत अली के नक्शे कदम पर चलने वाले होते तो हुजूर के साथ और हुजूर के घराने के साथ इनको दुश्मनी ना होती। तो दावा चाहे कोई कुछ भी करे, लेकिन अल्लाह ताला ने सबकी गिरह यहाँ खोल दी कि तीनों पार्टी झूठ बोल रही। वला कि इनकार हनीफ और मुस्लिमा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो हनीफ यानी दीन हनीफ पर गामजन थे, तमाम बातिल मजहबों से हटकर एक अल्लाह की इबादत पर चलने वाले थे। मुस्लिमा, मुस्लिम का लफ्ज यहाँ पर लुघवी एतबार से लिया गया, यानी अल्लाह के फरमा बरदार थे। क्योंकि आपको ये भी तो सवाल कर सकता है कि तुम कहते हो कि यहूदियत तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कई सालों बाद आई वजूद में तौरात, और ईसाइयत भी उसके बाद आई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में नहीं थी, तो फिर इस्लाम भी कहाँ था इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने? इस्लाम भी जैसे उस दिन हमने बहस की थी, हम बहुत सारे मानते हैं कि 1450 साल पहले यानी हुजूर को जब नबी बनाया गया तब से इस्लाम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में इस्लाम कहाँ था? तो फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुसलमान कैसे हो गए? कुरान ने इसका जवाब दिया, मुफस्सिरीन ने इसका जवाब दिया कि यहाँ मुस्लिमा का जो लफ्ज़ है वो डिक्शनरी के एतबार से इस्तेमाल हुआ, और डिक्शनरी में मुसलमान का तर्जमा है मानने वाला, फरमा बरदार। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरमा बरदार थे। कुरान ने दूसरी जगह भी इसको नकल किया है, सूरह बकरा में इद कौल लहु रब्बुहु अस्लिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि इब्राहिम मेरे फरमा बरदार बनो, कौल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था कि हाँ क्यों नहीं, मैं रब्बुल आलमीन का फरमा बरदार होता हूँ, यानी मैं मुसलमान होता हूँ। इस लाइन से मुसलमान थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम। इसी तरह काबा की तामीर के बाद जब दुआ मांगी तो यही दुआ थी, रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक, कि अल्लाह हमें आपके फरमा बरदार बना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस लिहाज से मुसलमान थे यानी फरमा बरदार थे। अब तुम बताओ अहले किताब से अल्लाह ताला कह रहे हैं, तुम नक्की करो, इब्राहिम ने किसी जगह कहा कि मैं नसरानी हूँ या यहूदी हूँ? ये सब तो बाद की पैदावार है, बाद में वजूद में आया, इसलिए तुम्हारा दावा बिल्कुल झूठा है। हाँ, यहूदियों नसरानियों और मुशरिकीन को इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं। मुशरिकीन वो तो शिर्क में मुबतला, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम और शिर्क कभी जमा नहीं हुआ, बहुत कुर्बानियाँ दी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिक कैसे हो सकते हैं? ये मुशरिकीन ने 360 बुत काबा में रखे थे और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तोड़े थे, क्योंकि उनके जो वालिद थे वो खुद बुत बनाने वाले थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनको समझाया, कुरान ने इसको नकल किया, नहीं समझे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि प्रैक्टिकली समझाना पड़ेगा, अमली तौर पर ये बुत कुछ नहीं कर सकते। तो फिर मेले का दिन था, ईद का दिन था, कौम गई सब मेले में, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पहले से बहाना कर लिया, इन्नी सकीम, तबीयत बराबर नहीं है, मैं नहीं आऊँगा, और सब चले गए। उसके बाद एक बड़ी कुल्हाड़ी ली और किसी का हाथ तोड़ दिया, किसी का पैर तोड़ दिया, वो जो बुत रखे थे, और बड़ा जो था उसको रहने दिया सही सालिम, और उसके कंधे पर कुल्हाड़ी लटका दी। कौम जब आई दरहम बरहम हो गए, किसने किया, सीसीटीवी कैमरे तो थे नहीं कि देख लेते मोबाइल में बैठ कर घर पर। फिर चर्चा हुआ कि बस्ती में एक इब्राहिम करके नौजवान है, वो बूतों को बुरा भला बहुत कहता है, ये करतूत किसी का लगता है, कहा बुला ला उसे। अच्छा, उनकी अकलों पर पर्दे कैसे हैं? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब आकर जवाब दिया कि देखो मैंने नहीं किया, बल फ़अलहु कबीरहुम हाजा, बल्कि ये तमाम मूर्तियों में और बूतों में जो बड़ा है वो, देखो कुल्हाड़ी भी उसी के कंधे पर है, इसने किया हो ऐसा लगता है, इसको पूछो। तो फिर सब के सर मारे शरण के झुक गए कि वाकईतन हमारा माबूद भी अजीब है कि किसने हाथ पे तुरे कोई बोल भी सकता। उस वक्त तो फिर उन्होंने क्या कहा था कि अपने माबूदों की मदद करो और इब्राहिम के लिए आग जलाओ, अपने माबूदों की मदद करो। अब भला जिसकी मदद हमें करनी पड़े वो माबूद कैसे हो सकता है? हमें जिसकी मदद, हमारे उस्ताद बार बार मिसाल देते थे के रोड पे बिकते हैं, रोड पर बिकते हैं, रोड पर अलग अलग क्वालिटी के माबूद रोड पर बिकते हैं,
और बेचते बेचते उस्ताद सर खास ये कहते थे कि बेचते बेचते अगर बारिश शुरू हो जाए तो बेचने वाला पहले भाग जाता है उनको, या फिर उनके ऊपर प्लास्टिक की वो थैली वगैरह डालनी पड़ती ताकि वो माबूद पिघल नहीं जाए। तो हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कैसी गुमराही से अल्लाह ताला ने हमें महफूज रखा है। अल्लाह मरते दम तक हमारे ईमान और अकायद की हिफाजत फरमाए। ये सब जानने के बावजूद भी इनके दावे मतलब के आज भी कम नहीं हो रहे, उस जमाने में भी कम नहीं होते थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना उलन्नास बि इब्राहीम लल्लदीन तबाउहु वहादन नबी वल्लदीन आमनू। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से ज़्यादा करीब और किसी को मुनासबत थी तो उन लोगों के थी जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में मुसलमान थे, जो थोड़े बहुत मुसलमान हुए थे वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके पर हैं, यूँ कह सकते हैं। बाकी यहूद नसर और मुशरिकीन को कोई लेना देना नहीं। और दूसरे कौन करीब है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि इनके तरीके भी उन्हीं वाले तरीके हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाले। और तीसरी वो जमात जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाई, इनके बारे में तुम कह सकते हो कि इनको मुनासबत है इब्राहिम अलैहिस्सलाम से, हुजूर को है और हुजूर को मानने वाली जमात को, क्योंकि दोनों का नाम भी मुसलमान है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भी और हमारा भी, इस उम्मत का भी, उम्मत मुस्लिमा। और आमाल में भी वो भी तौहीद परस्त, एक अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं, हम भी तौहीद परस्त, वो भी अल्लाह के लिए जान माल कुर्बान करने वाले, सहाबा किराम भी अपनी जान माल कुर्बान, आज भी उम्मत जान माल सब कुर्बान कर रही है अल्लाह के रास्ते में। तो कहा कि अगर कोई दावा कर सकता है कि हम इब्राहिम के नक्शे कदम पर हैं तो ये कर सकते हैं, तुम लोग नहीं कर सकते। वल्लाहु वलीयुल मोमिनीन, और आगे वार्निंग भी आ गई कि देखो अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है, यहूदियों से और नसरानियों से भी कह दिया और मुशरिकीन को भी हो गया वार्निंग कि अगर नुकसान पहुंचाने का इरादा करोगे तो इन ईमान वालों के साथ मैं हूं, मैं उनका दोस्त और उनका मददगार हूं। ये बहुत बड़ी फ़खर की चीज़ है हमारे लिए। दूसरी एक जगह अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया आयतुल कुर्सी के बाद सूरह बकरा में, अल्लाहु वलीयुल्लज़ीन आमनू, अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है। तो हमारा कोई नहीं ऐसा नहीं बोलना चाहिए, अल्लाह कहता है कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, फिर हम क्यों कहें हमारा कोई नहीं? ये तो हमने दोस्त को नाराज किया तो ही मसले हैं हमारे, वरना वो तो 313 को भी 1000 पर गालिब कर चुका है, बता चुका है। इसलिए अल्लाह हमारा दोस्त है। और यहाँ भी अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह आली इमरान में, वल्लाहु वलीयुल मोमिनीन। और एक जवाब इस बात पर भी है कि यहूद और ईसाइयों का दावा क्या था, नहनु अबनाउल्लाहि व अहिब्बाउ, कि हम तो अल्लाह के बेटे हैं और अल्लाह के चहीते हैं, यानी अल्लाह के लाडले जो पैगंबर थे उनके औलाद हैं, इसलिए हमें दोजक का अजाब भी नहीं होगा। तो अल्लाह ताला ने कहा ये भरम निकाल देना दिमाग में से, ये जो भूसा बड़ा है वो, मैं तुम्हारा दोस्त नहीं, मैं ईमान वालों का दोस्त हूँ। अब इतनी सारी कुरान की आयतें और दलीलें आ जाती हैं उसके बावजूद लोग ईमान में दाखिल क्यों नहीं होते, उसकी वजह है कि हर बातिल फिरका भी अपने आप को सच्चा समझता है। सबसे बड़ा मसला ये कि हर बातिल फिरका अपने आप को क्या समझता है, सच्चा समझ के ही काम करता है। जब आदमी गलत को गलत ही नहीं समझेगा तो वो सही की तरफ जाएगा कैसे? इसलिए उलमा फरमाते हैं कि शराबी कबाबी जुआ खेलने वाले को तौबा की तौफीक मिल सकती है, क्योंकि उसको एहसास होता है कि मैं जो कर रहा हूँ वो गलत कर रहा हूँ, लेकिन किसी बिदाती को तौबा की तौफीक नहीं हो सकती, क्योंकि वो क्या समझता है, मैं तो बराबर कर रहा हूँ। अब जब बराबर कर रहा हूँ समझता है तो वो तौबा क्यों करेगा, माफ़ी क्यों मांगेगा अल्लाह ताला से? तो उनका सबसे बड़ा मसला ये है कि वो लोग अपने आप को सही समझ रहे हैं कि हम सही रास्ते पर हैं, इसलिए उनको तौबा की तौफीक नहीं मिलती। और दूसरी चीज़ कि उन्होंने अपने आप को ऐसे माहौल में बंद कर रखा है कि सही चीज़ों तक वो पहुँच ही नहीं सकते। अब कोई बिदअती है, बरेलवी मसलक का है, वो कभी हमारे उलमा का बयान सुनेगा ही नहीं। जब सुनेगा ही नहीं तो उसको पता कैसे चलेगा कि भाई हम जो हैं वो सही हैं या वो जो है वो सही है? करीब आएगा,
सुनेगा देखेगा फिर उसको एहसास होगा कि भाई अपने से अच्छा तो ये। यही वजह है कि कुछ साथी जमात वालों के हाथ में आ जाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर उनकी काया पलट हो जाती है, क्योंकि वो देख लेते हैं कि ओरिजिनल चीज़ तो यहाँ है, वहाँ तो सिर्फ दावे पर दावे और कुछ नहीं है। तो एक बहुत बड़ा मसला कि आदमी गुमराह क्यों रहता है, वो अपने माहौल को चेंज नहीं करता। कोई शिया किसी अहले सुन्नत वल जमात के आलिम का बयान जिंदगी में नहीं सुनेगा, क्या कहेंगे कि गाने सुन लेंगे बाकी तुम्हारा बयान नहीं सुनेंगे, गालियां सुनने को पसंद करेंगे लेकिन तुम्हारा बयान नहीं चलेगा। अब जब हक बात सुनेंगे ही नहीं तो फिर हक तक पहुंचेंगे कैसे, तो अपने आप को बंद कर लिया। और अगर कभी सुन भी ले तो उसकी कुछ ना कुछ गलत तावील सामने रख देते हैं, ये है वो है यूं करके। तो एक बड़ी वजह ये है कि वो लोग हक तक नहीं पहुंच सकते हैं। मुशरिकीन ने भी तो यही किया था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के मौसम के इंतज़ार में रहते थे हिजरत से पहले, कि चलो मक्का वाले ईमान नहीं लाते लेकिन आसपास के जो अरब आएंगे हज के लिए उनको तो मैं कम से कम दीन की दावत दूंगा। तो इन्होंने क्या कर रखा था, हज के मौके पर अपने आदमी बिठा दिए थे हर रास्ते पर, मक्का में एंटर होने के जितने रास्ते थे सब पर, और उनको क्या कहा था कि जो भी आवे उससे कहना कि देखो अंदर तुम शहर में जाओगे सिटी में जाओगे तो एक आदमी मिलेगा उसका नाम मोहम्मद है और उसका दावा यह है कि मैं नबी हूँ, तुम उसकी बात में मत आइए। जितने रास्ते थे सब पर आदमी बैठते थे और हर आने वाले को कहते थे ताकि कोई हक तक पहुँचे नहीं। लेकिन होता क्या था, कल इंसान हरीसुन फीमा मुनिया, इंसान की फितरत एक ये है मिजाज ये है कि उसको जिस चीज़ से रोका जाता है उसकी तरफ ज़्यादा जल्दी जाता है, चलो देख तो ले अपने यूँ करके। तो फिर जिनको जिनको रोका जाता वो इस नियत से आते कि कम से कम वो है कौन, वो तो देखें कौन है जो अपने आप को नबी कहता है। तो फिर आते हुजूर के पास और जो भी आया और जिसने भी कुरान सुना अल्हम्दुलिल्लाह फिर कभी वापस लौटा। ये लोग भी अपने दायरों से निकल कर बयानात सुनते हो जाए या तहकीक करते हो जाए तो सबको हिदायत मिल सकती, लेकिन इन्होंने अपने अपने आप को पैक कर दिया। आखिरी बात कि जैसे यहूदी कहते थे कि हम मिल्लत इब्राहिमी पर है, ईसाई का दावा था कि हम मिल्लत इब्राहिम पर है, मुशरिकीन कहते थे कि हम इब्राहिम को फॉलो कर रहे हैं, मुसलमान कहते हम इब्राहिम को फॉलो कर रहे हैं, ऐसे ही आज हर जमात कहती है कि हम अहले सुन्नत वल जमात हैं। तबलीग वालों को पूछेंगे बोलेंगे हम अहले सुन्नत वल जमात, देवबंदी वालों को पूछेंगे बोलेंगे हम अहले सुन्नत वल जमात, आप बरेलवी मसलक से भी पूछो वो कहेंगे हम अहले सुन्नत वल जमात, इसलिए नाम भी क्या है सुन्नी मुस्लिम जमात। सबका दावा है हम अहले सुन्नत वल जमात। अब ओरिजिनल कौन है कैसे पहचानें, दावा तो सबका है, बहुत आसान तरीका कि भाई हुजूर की जिंदगी को उठाओ, मिसाल के तौर पर हुजूर की निकाह ले लो और इधर जो निकाह करता है उसकी ज़िंदगी को उठा लो, इसकी ज़िंदगी में वही निकाह का तरीका है जो हुजूर का था, कहा तो कहा कि ये अहले सुन्नत वल जमात, हुजूर ने फरमाया था ना कि भाई 73 फिरके होंगे उसमें से 72 तो जहन्नम में जाएंगे एक जन्नत में जाएगा, पूछा कौन सा, कहा कि जिस पर मैं और मेरे सहाबा है और वही अहले सुन्नत वल जमात। आप देख लो शादी का मौका है, हुजूर वाली शादी इसके घर में है का है कि ये अहले सुन्नत वल जमात, और अगर कहीं नया नया करते हैं कहीं चिरागा कर रहे हैं कश्तियाँ छोड़ रहे हैं धूम धड़ाके कर रहे हैं, अब खुली बात है ये तरीका हुजूर के वहाँ नहीं था, तो अब ये भले दावा कर रहा है लेकिन ये अहले सुन्नत वल जमात नहीं हो सकते। नमाज के तरीके देख लो, इबादतों के तरीके देख लो, मामलात मुआशरत सब में देख लो, हुजूर का तरीका क्या था सहाबा का क्या था और इनका क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो तरीके हैं हम कह सकते हैं कि काफ़ी हद तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों के मुताबिक, और हमारी तो फिक्र ही होती है भाई तबलीग में जब बैठते बयान में तो क्या कहते हैं कि भाई इस बात की मेहनत है कि हमारी ज़िंदगी में 100% दीन आ जाए, और यही तो अहले सुन्नत वल जमात है कि जिनकी ज़िंदगी में क्या आ जाए 100% दीन आ जाए। तो इस बात पर भी अल्लाह का शुक्र अदा करें कि मुसलमान बनाए, मुसलमानों में भी फिर सीधा फिरका नसीब फरमाए,
ऐसा नहीं हुआ कि सिर्फ जुबान से मुसलमान कहते रहे, कोई शिया हो कोई दूसरे ख्याल के, ऐसा नहीं है। इसलिए अल्लाह का इस बात पर बहुत शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमें हिदायत वाले रास्ते पर रखा है और बढ़ते दम तक अल्लाह ताला इस रास्ते पर हमें जमाए रखे, हमारे कदमों को लड़खड़ाने से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। पूरी बात का खुलासा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में चार जमातों का दावा था, उसमें तीन का दावा झूठा था। यहूदी कहते थे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी थे, ये भी झूठे हैं क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो उनसे 2000 साल पहले आ गए थे। ईसाई कहते थे कि हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम हमारे जैसे थे, नसरानी थे, कहा कि वो भी झूठे हैं क्योंकि इब्राहिम तो उनसे पहले आ गए थे। मुशरिकीन कहते थे कि हम भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फॉलोवर हैं, कहा कि ये सब झूठ है, तुम जो करते हो इब्राहिम ने कभी नहीं किया, शिर्क वगैरह। और चौथी जमात मुसलमान, उनका दावा तो अल्लाह ताला ने खुद रखा कि मुनासबत अगर किसी को है, किसी का लिंक है इब्राहिम के साथ, तो इन लोगों का है। अल्लाह रब्बुल इज्जत दीन इब्राहिमी पर हमें खात्मा नसीब फरमा।